सभी दोस्तों को नमस्कार, आदाब और सत श्री अकाल। दोस्तों, यह व्याघ्रनखी का पौधा इस तरह से होता है। इसमें काफ़ी कांटे होते हैं। फल इसके जो है नींबू के तरह ही लगते हैं, छोटे छोटे, और इसके फूल गुलाबी रंग का होता है। यह औषधीय गुणों से भरपूर है। इसमें पाए जाने वाले तत्व में व्याघ्रनखी में इसके पत्तों या जड़ों का रस पेस्ट सूजन में कम करने में मदद करता है। भूख न लगना, पेट दर्द में जड़ और छाल का काढ़ा उपयोगी है। खांसी और जुकाम में पत्तों का रस दूध के साथ लेने में आराम मिलता है। पके फल, छाल और अर्क शुगर कंट्रोल करने में सहायक हो सकता है। इसमें सूजन रोधी, जीवाणु रोधी और एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो। थैंक यू।